जी अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू काजी स्पीक्स एंड फाइनेंशियल टॉक्स। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे और यकीनन आप लोगों का आज का दिन भी अच्छा गुजरा होगा। तो चलें जी, मार्केट पे बात करते हैं। मार्केट हमें क्या कहती है। तो सबसे पहले तो आप सब लोगों को मेरी तरफ से नया साल मुबारक हो। और अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट ने जो है आज अच्छा परफॉर्म भी किया है और एक नए साल की खुशी में मार्केट ने हमें जो है एक ईदी भी दी है। तो अच्छी बात है जी। अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट ने नया हाई लगाया है, नई क्लोजिंग दी है। एक नई क्लोजिंग फ्यूचर में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट से। तो नए साल का जो मैसेज है आप लोगों के लिए, वो मेरी तरफ से यही मैसेज है कि भाई लर्निंग पे ध्यान करें। चाहे टेक्निकल सीखना चाहते हैं, कहीं से भी मिलें ज़रूर सीखें। चाहे फंडामेंटल सीखना चाहते हैं, जहाँ से भी मिले, यूट्यूब से मिलें, गूगल से मिलें, एआई से मिलें, चैट जीपीटी से मिलें, जहाँ से भी चीज़ें मिल रही हैं वहाँ से आप लोग लाजमी सीखें, लर्निंग पे फोकस करें। इसके अलावा स्टॉक मार्केट से हट के भी आप किसी स्किल में अपनी एक्सपर्टीज हासिल करना चाहते हैं तो लाजमी करें। एजुकेशन आपको बहुत ऊपर लेके जाती है, लेकिन स्किल होना बहुत ज़रूरी है आपके पास। अगर आपके पास स्किल है तो देन आप कभी भी मार नहीं खाएंगे फ्यूचर में। अपना स्किल हासिल करें और जहां से भी लर्निंग होती है ज़रूर करें। चलें जी, बैक टू द टॉपिक। मार्केट ने 2300 पॉइंट ऐड किए, 794 मिलियन का एक्सट्रीम किस्म का वॉल्यूम है, बहुत कमाल का वॉल्यूम है। 1,76,355 पे क्लोजिंग है और 2300 पॉइंट ऐड हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। के इलेक्ट्रिक 50 पैसे ऐड करके गया, 370 मिलियन का वॉल्यूम है। मेजर वॉल्यूम के इलेक्ट्रिक का है। पिप्टल आज भी पॉजिटिव है, 139 मिलियन का वॉल्यूम है, 1.5 रुपए ऐड करके गया है। बैंक ऑफ पंजाब 2 रुपए ऐड कर गया है, 55 मिलियन का वॉल्यूम है। टीएसबीएल 50 मिलियन का वॉल्यूम है, कोई बात नहीं, जमा करना चाहिए। एलएसईसीएल आज कैप हुआ था, मैंने तो निकाल दिया था, ग्रुप वालों ने ऑलमोस्ट निकलवा दिया था मैंने आज। डब्ल्यूटीएल पॉजिटिव है, 38 मिलियन का वॉल्यूम है। टैली पॉजिटिव है जी, 37 मिलियन का वॉल्यूम है। एफएफएल आज पॉजिटिव है दोबारा, कल रेड था, 37 मिलियन का वॉल्यूम है। एसएलजीएल 1 रुपए डाउन है, कोई मसला नहीं है। एसएलजीएल में वॉल्यूम बहुत अच्छा है, इंशाल्लाह अच्छी मूव दोबारा देगा। 27 मिलियन का वॉल्यूम है, 25-28 की तरफ जा सकता है। सर्ल 8 रुपए ऐड कर गया जी, 24 मिलियन का वॉल्यूम है, कमाल की मूव। मीडिया टाइम्स लिमिटेड कैप है, एफसीएससी कैप है। कल जो पैनी जिन्हें मार पड़ी थी आज सारे पैनी चले हैं। एलएसईसीएल को मार पड़ रही थी 2-3 दिन से, आज चल गया है। सीएसआईएल अगेन कैप है, रबी कैप है, एजीएसएमएल कैप है, एजीएसएमएल कैप पे कैप जा रहा है। और टीपीएलटी आपका जी कैप है, सेफ पावर कैप है, टीआरएसएम काफी टाइम बाद कैप हुआ है, यूडीएलआई कैप है। यहाँ पे देखिए टॉप डिक्लाइनर्स में एलएसईवीएल के राइट शेयर हैं, एनआरएसएम है, एसजीपीएल लोअर पे करीब है, 786 इन्वेस्टमेंट के राइट शेयर्स हैं, सीएलवीएल है, एसएलजीएल 4% डाउन है, आईएमएस को मार पड़ी है। और देन आपके पास एएनटीएम है। बात करते हैं ब्रेकर्स की। एजीएसएमएल कैप, कैश कैप, सीएसआईएल कैप, एफसीआईबीएल, एफसीएससी, एफआईएल, वैल्यू ग्लास लिमिटेड, आईडीआरटी, आईडीएसएम, केपीयूएस, मीडिया टाइम्स लिमिटेड, मेहरान, नून, पाक कतर कैप पे कैप। पाक कतर को तो भाई 2-3 कैप तो इजीली लगने चाहिए। पाकिस्तान री इंश्योरेंस अल्हम्दुलिल्लाह कैप है, इसके तो मैंने आपको 28-30 प्लस के टारगेट बताए हुए हैं। और देन पीएनएससी कैप अल्हम्दुलिल्लाह दोबारा पीएनएससी हमारा दोबारा कैप है। रबी है, एसएचजीएसएस सेफ पावर कैप है जी हमारा। एसएसओएम अचानक कैप लगाया इसने, टीपीएलटी कैप है और देन टीआरएसएम कैप है। टोटल 27 कंपनियां हैं, यूडीएलआई है और जाहिद है। यार यूडीएलआई आज मेरे से मिस हो गया, मैं देख भी रहा था लेकिन फिर भी मुझसे ये मिस हो गया। आगे चलते हैं जी। टॉप पॉइंट कंट्रीब्यूटर्स यूबीएल ने ऐड किए हैं जी 569। अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफी टाइम से आपको कहा था बैंक्स में एक मूव आना बाकी है, यूबीएल में मूव आई है तकरीबन जो है 570 पॉइंट। ओजीडीसी ने 150। ओजीडीसी की आज एक एक्सप्लोरेशन की न्यूज लगी है और ब्रेकआउट पे है। एंग्रो होल्डिंग 147 पॉइंट, इसे भी डिस्कस कर लेंगे। एचपीएल 126 और मिजान बैंक 114, बैंक अल हबीब 110, लकी 90, बीओपी 86, एमसीबी 80, सर्ल 64। अब हमारे पास सारे बैंक्स मौजूद हैं, एमसीबी, बीओपी, बैंक अल हबीब, मिजान बैंक, एचबीएल नहीं है और यूबीएल नहीं है। ये बाकी इसके अलावा सारे बैंक्स हमारे पास मौजूद हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ था कि इनमें एक इंशाल्लाह बैंक्स में अच्छी मूव आनी है फाइनल ईयर के रिजल्ट से पहले। और फाइनल ईयर में रिजल्ट्स पे मार पड़ जाए तो वो उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता, एहतियात करिएगा ज़रा, क्योंकि रिजल्ट आने हैं सारे बैंकों के। नेशनल बैंक के रिजल्ट इंशाल्लाह अच्छे आएंगे,
सिस्टम में 24 निकाले हैं, डेरा गाजी खान ने 22, सरवी ने 21, पीटीसी ने 20, टीआरजी ने 10, एटीएलएच ने 8, केटीएमएल ने 7, पेल ने तकरीबन आज 6 निकाले हैं, पेल ने चलना है इंशाल्लाह, पीएससीएल ने 6 और पीएसओ ने तकरीबन जो है 6 पॉइंट जो है निकाले हैं। चलें जी आगे चलते हैं और बात करते हैं इंडेक्स पे। हाँ जी, तो क्या कहते हैं, तो मैं वही चीज़ आपसे डिस्कस कर रहा था परसों, कल भी यही डिस्कशन हुई थी, परसों भी यही डिस्कशन हुई थी। अरे भाई आप डाइवर्जेंस के पे ना रहें, डाइवर्जेंस पे कंफर्मेशन चाहिए, अच्छी कंफर्मेशन डाइवर्जेंस ने हमें नहीं दी है। और डाइवर्जेंस ये आपकी अगर 2-3 दिन और बड़ी रेड कैंडल पड़ी ना ग्रीन आपकी, तो डाइवर्जेंस आपकी खत्म हो जानी है। डाइवर्जेंस को चाहिए होती है कंफर्मेशन नहीं मिल रही है। कंफर्मेशन डाइवर्जेंस को मिलेगी, एक बड़ी रेड कैंडल आपकी पड़ती है 1500-2000 पॉइंट वाली, वो आपकी कंफर्मेशन होगी कि अब इंडेक्स को मार पड़नी चाहिए। इंडेक्स में स्टिल कंफर्मेशन नहीं है। आज भी देख लें, इंडेक्स आपका 2300 पॉइंट ऐड कर गया है, और जब तक रेड कैंडल, बड़ी रेड कैंडल की कंफर्मेशन नहीं आती है, इंडेक्स को लंबी मार नहीं पड़ने वाली है। इंडेक्स ओवरऑल बहुत अच्छा रहा आज जी। बात करते हैं कि इंडेक्स अभी कहाँ पे जा सकता है। अल्हम्दुलिल्लाह जी 1,75,000 मैंने आपको जो है वो पिछली प्रेडिक्शन दी हुई थी, हिट हो गई है। अभी एक हमारी जो है तकरीबन 179 से लेकर और एक 180 के दरमियान एक हमारा टारगेट है, वो इंशाल्लाह हमारा हिट होना है। और 2026 स्टॉक मार्केट के लिए इंशाल्लाह बहुत अच्छा रहेगा, बुल रन मार्केट में कंटिन्यू रहेगा, आपके अच्छे स्टॉक्स इंशाल्लाह परफॉर्म करेंगे। आगे चलते हैं जी। और माड़ी बिल्कुल साइड में रहा है, तंग करेगा, थोड़ा सब्र करना चाहिए माड़ी में। के इलेक्ट्रिक ने आज एक अच्छी मूव दिखाई है काफ़ी टाइम बाद, और वॉल्यूम भी अच्छा था। मैं तो अभी इसे 7 के लेवल पे देख रहा हूँ, और तकरीबन जो है 6.8 से 7 के दरमियान ये इसकी एक रेजिस्टेंस है। अगर इसे क्रॉस कर जाता है के इलेक्ट्रिक, तो देन इंशाल्लाह 7.70 से 8 की तरफ भी आपका के इलेक्ट्रिक जा सकता है। पिप्टल को सिर्फ लॉन्ग टर्म में देखें, शॉर्ट टर्म में पिप्टल आपको नहीं बताएगा कि कहाँ पे जाने वाला है, क्या होने वाला है। बड़ा एक्सट्रीम किस्म का वॉल्यूम है, शॉर्ट टर्म की मूव लेता है, दोबारा ऊपर निकल जाता है। अगला टारगेट हमारा 21.5 का है, और देन उसके बाद हमारा 24 का टारगेट है। मेरा जो लॉन्ग में अगर मैं आपको टारगेट बताऊं पिप्टल का, तो मेरा 30 का टारगेट है। जैसे मैंने आपको जो है पेल का 80 का बताया हुआ है, फौजी सीमेंट का मैंने आपको 70 प्लस का बताया हुआ है, कोहाट सीमेंट का मैंने आपको 130 प्लस का बताया हुआ है। तो ये सारे के सारे टारगेट्स लॉन्ग टर्म में वैलिड हैं। बैंक ऑफ पंजाब का मैंने आपको जब ये 35 पे था तब मैंने आपको बताया हुआ कि इंशाल्लाह मेरा जो टारगेट है बैंक ऑफ पंजाब का वो 45 प्लस का है। आज बड़ी अच्छी मूव दी है बैंक ऑफ पंजाब ने, एक छोटी सी करेक्शन ली है, और देन आज 2 रुपए ऐड कर गया है। कल इंशाल्लाह उम्मीद है 41 को अगर क्रॉस कर जाता है यहाँ से ब्रेक करके, देन 45 की तरफ जा सकता है। बैंक ऑफ पंजाब के रिजल्ट्स कब एक्सपेक्टेड हैं जी, ये भी नज़र रखें। बैंक ऑफ पंजाब के तकरीबन जो है फरवरी के मिड में रिजल्ट आने हैं फाइनल ईयर के, तो बैंक ऑफ पंजाब को फरवरी के मिड तक आप लोग होल्ड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म वाले। सर आज आपका 128 पे क्लोज हुआ है, 8 रुपए आज ऐड करके गया है, 25 मिलियन का वॉल्यूम है। सरल आपका लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा चल रहा है, और इंशाल्लाह हमारे जो लॉन्ग के इसके टारगेट हैं वो मेरे तकरीबन जो है 140 का इसका मेरा एक टारगेट है, 140 से लेकर और 145 यहाँ तक मेरा इसका एक टारगेट है। वहां पे जाके कुछ रेजिस्टेंस का सामना कर सकता है, लेकिन ये स्टिल चीजें जो है लॉन्ग में पॉसिबल हैं। अब रिजल्ट भी इसके आएंगे, रिजल्ट उम्मीद है कि रिजल्ट इसके इस दफा कुछ जो है बेहतर आएंगे। LCI आज तकरीबन 1,99,000 का वॉल्यूम पड़ा है, 293 पे क्लोज हुआ है, 4.5 रुपए ऐड करके गया है। अब इसके भी रिजल्ट आने वाले हैं जी। इसके रिजल्ट अब कब आने हैं जी आपके, इसके रिजल्ट आपके आएंगे जी 28 जनवरी को, तकरीबन जनवरी के एंड पे रिजल्ट आने हैं। 5-6 रुपए का डिविडेंड भी एक्सपेक्टेड है। तो इंशाल्लाह हमारी एक 330 वाली जो मूव है, इंशाल्लाह 330-350 वाली एक मूव LCI में हमारी पेंडिंग है। आगे चलते हैं जी। OGDC ने आज जो है एक एक्सप्लोरेशन की है, और आज जो है अल्हम्दुलिल्लाह इसने अपना 285 का एक ब्रेकआउट देने की भी कोशिश की है। अच्छा ब्रेकआउट है, वॉल्यूम यकीनन बहुत अच्छा है, और मेरा तो टारगेट इसका मैंने आपको बताया था, पहले भी हमारी डिस्कशन हुई है काफ़ी दफ़ा कि मेरा जो टारगेट है वो 300 का है। अब जो लॉन्ग के टारगेट आपके OGDC के जो आपकी ब्रोकेज फर्म्स ने बताए हैं स्पेशली, वो आपको बेहतर पता होगा। जो ब्रोकेज फर्म की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उनमें मैंने मेजर के टारगेट जो है 335 से 340 के दरमियान देखे हैं कि मजीद जो है OGDC में मोमेंटम है कि ये ऊपर जाएगा।
फिलहाल के लिए तो 300 का टारगेट है, लेकिन लॉन्ग टर्म में मजीद ऊपर के टारगेट्स वैलिड हैं। पाकिस्तान री इंश्योरेंस अल्हम्दुलिल्लाह आज कैप हुआ है, हमारे पास भी लॉन्ग टर्म वालों के पास पड़ा हुआ है और बहुत अच्छी रैली लग रही है जी। इंशाल्लाह मेरा जो टारगेट है 28 का है, 28 के बाद देन मेरा तकरीबन जो है वो 34 और 35 का भी एक टारगेट है। 28, 32 और 34 से 35 के दरमियान। अब देखें प्राइवेटाइजेशन कब फाइनल होती है, इसका ईयरली रिजल्ट भी आना है, ईयरली रिजल्ट में डिविडेंड भी आना है। अब ये इसका तकरीबन जो है अप्रैल में कहीं रिजल्ट इसका आता है, शायद इस दफ़ा कुछ पहले आ जाए, लेकिन लग नहीं रहा क्योंकि यहाँ पे इसके तीसरे और चौथे क्वार्टर में जो है काफ़ी ब्रेक आती है। तो अभी 3 क्वार्टर इसका 30 अक्टूबर को ही आया था तीसरा क्वार्टर, अभी चौथा फिर इसका अप्रैल में कहीं रिजल्ट बनता है। तो देखें ज़रा इसके रिजल्ट कैसे आते हैं, लेकिन इंशाल्लाह इसने बहुत ऊपर जाना है। एफर्ट बड़े अच्छे मोमेंटम में जा रहा है, हमारे पास भी है। इंशाल्लाह एफर्ट आपका 235 को जो है इंशाल्लाह टच करेगा, डबल टॉप लगाएगा। उससे अगर एफर्ट ब्रेक कर जाता है तो देन इंशाल्लाह मैं इसे 250 की तरफ भी एफर्ट को देख रहा हूँ। बुलिश रैली है इसमें, इंशाल्लाह इसने आपका अच्छा परफॉर्म करना है। देन 235, 244 और 250 ये हमारे फिलहाल के लिए टारगेट्स हैं जो कि लॉन्ग में अभी तक हमारे स्टिल वैलिड हैं। रिजल्ट्स तक अगर रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है। एंग्रो होल्डिंग आज भी बहुत अच्छा वॉल्यूम पड़ा है, ये भी हमारे पास मौजूद है। और हमारे जो टारगेट्स हैं, मैंने 249 का एग्जैक्ट टारगेट रखा हुआ है अपना, और 250 क्रॉस करेगा तो देन एक और मेरा 260 का भी इसमें टारगेट है। 260 क्रॉस करेगा तो इंशाल्लाह 300 की तरफ भी जा सकता है। साजगार एक मोमेंटम जो है अपना वापस बरकरार करने की कोशिश कर रहा है, दोबारा बैक इन जो है अपनी मूव में आने की कोशिश कर रहा है और अच्छी मूव में आने की कोशिश कर रहा है। हमारे पास भी हमने भी लिया था, परसों तरसों लिया था कि इसमें भी एक अच्छा मोमेंटम जो है क्रिएट होता दिखाई दे रहा है। वॉल्यूम अच्छा आ रहा है, रिजल्ट्स भी इंशाल्लाह अच्छे आएंगे। अभी इसका पहला क्वार्टर तो हो चुका है, अभी आपने दूसरा क्वार्टर देखना है। दूसरे क्वार्टर इंशाल्लाह फरवरी के एंड पे होगा और फरवरी के लास्ट वीक में कहीं या सेकंड लास्ट में रिजल्ट इंशाल्लाह अच्छे आएंगे। तो मेरे ख्याल में इसमें जो है कि इंशाल्लाह 1900-2000 वाली मूव अभी तक जो है इसमें पेंडिंग है। अभी तो फिलहाल के लिए अपने पैटर्न को फॉलो कर रहा है, अब देखते हैं इस पैटर्न को कब तक जो है ये बरकरार रखता है। अभी यही इसका फिलहाल के लिए पैटर्न चल रहा है। अगर दोबारा वापस आया तो देन इससे मार ज़्यादा पड़ेगी। फिलहाल तो आप लोग अपना स्टॉप लॉस जो है वो तकरीबन जो है 1650 से नीचे का स्टॉप लॉस अपना यूज़ कर सकते हैं। टारगेट आपका 1780 का हो सकता है, देन उसके बाद देन आपका तकरीबन जो है 1850 से लेकर 1880 के दरमियान, और जो आखिरी टारगेट होगा वो आपका 1900 से 2000 के दरमियान भी हो सकता है। अच्छा जी, अभी एफएफसी के आपके हो गए 3 क्वार्टर के रिजल्ट। चौथा क्वार्टर आपका कब आना है जी? तकरीबन जो है ये आपका जनवरी में कहीं आना है, जनवरी के एंड में आना है। अब जनवरी के एंड तक एफएफसी को रखना ज़्यादा बेहतर है क्योंकि एफएफसी के रिजल्ट आने हैं इंशाल्लाह। डिविडेंड भी बहुत अच्छा आ सकता है 18-20 रुपए का, और अभी तक जो है एफएफसी को सही तगड़ी मार नहीं पड़ रही है, बिल्कुल एक शॉर्ट टर्म की मार पड़ती है देन ऊपर निकल जाता है। अब आप इसका 1 आवर का चार्ट देखें तो देन चीज़ें आपके सामने हो जाएंगी कि इसमें काफ़ी टाइम से ऐसे ही हो रहा है। अचानक वॉल्यूम पड़ता है, देन साइडवे वॉल्यूम, देन मूव, देन वॉल्यूम लो हो जाता है, डाउन आ जाता है, देन वॉल्यूम पड़ता है, मूव आ जाती है। तो अब इंशाल्लाह इसमें दोबारा एक मूव आनी है और दोबारा मूव आपकी 615 पे जाएगी, और 615 के बाद जो अगली मूव इसमें होनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि जो मेरा टारगेट है इसके रिजल्ट्स तक का, वो मेरा अगला एक टारगेट इसका तकरीबन जो है 630 का है, और 630 के बाद देन मेरा 650 के करीब जो है मेरा एक टारगेट होगा। 4-5 रुपए ऊपर नीचे हो सकता है। तो ये मेरे टारगेट है जी इंशाल्लाह रिजल्ट्स तक। रिजल्ट इंशाल्लाह बहुत अच्छे आएंगे। गेटी पे बात करते हैं जी। इनसाइडर ट्रांजैक्शन हुई है, एक कंपनी ने बेचा है और एक कंपनी ने बाय कर लिया है। इसी वजह से कल जो है ऑफ मार्केट ट्रांजैक्शन में कल या परसों इनकी जो है तकरीबन 3 करोड़ की एक ट्रांजैक्शन शो हो रही थी, तो वो बहरहाल चेंज ऑफ हैंड हुआ है। एक कंपनी से दूसरी कंपनी ने जो है बाय कर लिया, तो वो बेसिकली चेंज ऑफ हैंड था, वो हमारी रेगुलर मार्केट का हिस्सा नहीं होता है। वॉल्यूम बहुत अच्छा पड़ रहा है और इंशाल्लाह एक बहुत ही कमाल की मूव जो है गेटी में मुझे पेंडिंग नजर आ रही है, बहुत कमाल की मूव। अगला इसका 135 का टारगेट है और देन उसके बाद देन हमारा अगला टारगेट 150 का भी इसमें वैलिड है। और अगर आप इसका वीकली चार्ट देखेंगे तो ये बहुत पीक से गिरा हुआ है, बहुत पीक से। आप चेक कर लें जरा इसे, ये कहाँ से गिरा हुआ है आपका, कहीं 700 से। जिस तरह से चला था शेयर आपका इसी तरह से ऊपर गया था। और अभी मजे की बात जो है बात समझने वाली है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ
कि यहाँ पे देखें प्राइस को बिल्कुल साइडवे है, RSI को देखें ऊपर की तरफ जा रही है, मैकडी ऊपर की तरफ जा रही है, प्लस एक गुड इंडिकेशन ये है कि यहाँ पे थोड़ा वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है। ये आपकी अब जो है बुलिश डाइवर्जेंस क्रिएट हो रही है। अब ये बुलिश डाइवर्जेंस आपको एक प्रॉपर कंफर्मेशन दे रही है कि भाई मैंने जल्द मूव करना है और बहुत अच्छी मूव देनी है। इंशाल्लाह हमारी एक 180 प्लस वाली मूव भी इसमें जो है वो एक्सपेक्टेड है। एक बहुत अच्छी मूव मुझे इसमें नजर आ रही है और जल्द इसमें एक जो है अच्छी मूव लगेगी। इस मूव को आप लोग एंजॉय कीजिएगा लाजमी। तो बहरहाल रिजल्ट्स तो आपके बिल्कुल एवरेज ही आ रहे हैं, ऑलमोस्ट जो है वो लॉस ही करवाई जा रहे हैं, लेकिन टेक्निकली जो है एक बड़ी सॉलिड किस्म की मूव इंशाल्लाह इसमें अभी पेंडिंग है और वो आने वाले दिनों में आप लोगों को एक अच्छी मूव जो है गेटी में दिखाई दे सकती है। आखिरी जो चीज है वो मैं जरा ट्रैक्टर्स पे बात करना चाह रहा था कि ट्रैक्टर्स की स्कीम तो बहुत चल रही है। पहली चीज, वीकली चार्ट ओपन करें। अब जो ग्रीन कैंडल्स हैं ये आपकी सारी की सारी मिलर ट्रैक्टर की हैं और नीचे वाला जो चार्ट है वो आपका AGTL का है। अभी अगर आप इसमें वीकली चार्ट को देखें आपको कितनी प्रेफरेंस नजर आएगी कि दोनों कंपनियां ऑलमोस्ट इकट्ठी परफॉर्म करती हैं। यहां से देख लें, दोनों ने इकट्ठा परफॉर्म किया, दोनों को इकट्ठी मार पड़ी, दोनों ने दोबारा यहां से कैमुलेट किया, दोबारा परफॉर्मेंस दी और देन दोबारा दोनों को मार पड़ रही है। अब आप डेली पे आ जाएं, डेली पे देखें एक्सट्रीम सेम लेवल, बिल्कुल कुछ भी आप लोगों को डिफरेंस नजर नहीं आएगा। ये आपका जो AGTL का चार्ट है और नीचे वाला कैंडल्स वाला आपका MTL का है। आप देख लें, बिल्कुल पास में चले जाएं, दोनों बिल्कुल डिटो कॉपी हैं, सेम टू सेम मूव करते हैं और इनमें अभी आजकल वॉल्यूम भी बड़ा अच्छा आ रहा है। तो एक अच्छी मूव जो है AGTL एंड MTL दोनों में मुझे पेंडिंग नजर आ रही है। MTL इंशाल्लाह यहाँ से ब्रेक करेगा और एक बड़ी सॉलिड किस्म की जो है आप लोगों को इंशाल्लाह एक मूव दिखाई देगी। तो आप लोग इसे भी लाजमी टारगेट कर सकते हैं। ये दोनों मुझे बहुत अच्छा दिखाई दे रहे हैं, इन्हें आप बेशक टारगेट कीजिए। AGTL को MTL को बहुत अच्छे रेट पे मिल रहे हैं। बाय ऑन एवरी डिप स्ट्रेटजी रखें, इंशाल्लाह दोबारा 600 प्लस और देन इंशाल्लाह 630 और देन ये वाला गैप भी कवर होना है अभी फ्यूचर में। और ट्रैक्टर की सेल्स कम नहीं हो सकती हैं, ठीक है। इकानमी के साथ साथ जो है ये सारी चीज़ें जो है मिलर ट्रैक्टर AGTL इनमें थोड़ा फर्क पड़ता है, इनकी सेल्स डाउन होती हैं हमारी इकानमी के साथ, लेकिन ओवरऑल बहुत अच्छी कंपनी है। एक ऐसी कंपनी है जो कि आप सारी जिंदगी भी रखें कोई मसला नहीं है, नॉट फॉर सेल कंपनी है। तो ये MTL और AGTL इन दोनों में मैंने आप लोगों को जो है कंपैरिजन भी करके बता दिया है। बाकी ये ऑलमोस्ट हमने सारे शेयर्स देख लिए हैं। एक भाई ने मुझे जो है कहा हुआ था कि यार इस शेयर में मैं काफी टाइम से स्टक हूं, मैक्टर, इसका क्या किया जाए। मैक्टर में पहले तो डेली पे भी जो है एक बुलिश डाइवर्जेंस क्रिएट हो रही है और वॉल्यूम भी थोड़ा थोड़ा करके एक्यूमुलेट हो रहा है और वीकली पे फिलहाल तो डाउन ट्रेंड ही चल रहा है, एक किस्म का साइडवे और स्लो डाउन ट्रेंड चल रहा है, बिल्कुल स्लो डाउन ट्रेंड। तो इससे अगर आप डेली चार्ट पे देखें तो डेली चार्ट में आपको एक छोटी सी मूव ये यहाँ से दे सकता है, आपको 350 तक 370 तक एक मूव दे सकता है। लेकिन अगर आप इसमें से शिफ्ट होना चाहते हैं तो फिर बेहतर स्ट्रेटजी ये है कि आप इसमें से शिफ्ट हो जाएं। अभी इसके पहले क्वार्टर का रिजल्ट आया है, इसका इंशाल्लाह दूसरे क्वार्टर में तो शायद ये कुछ नहीं देंगे, ये तीसरे क्वार्टर में और देन चौथे क्वार्टर में कुछ ना कुछ आप लोगों को डिविडेंड दे देते हैं। तो 3-4 रुपए का डिविडेंड ये सालाना आपको दे रहे हैं, डिविडेंड भी कम है, वॉल्यूम भी कम है। तो अगर आप इसे शिफ्ट करते हैं किसी स्क्रिप्ट में ना, आप कहते हैं कि चले हम जो है के किसी शेयर में जाते हैं, ग्लैक्सो मिल रहा है बहुत अच्छी रेट पे, आज हमने भी इंटरडे में उठाया है और इसके भी अभी जो है ईयरली रिजल्ट आने हैं, ईयरली रिजल्ट तक इंशाल्लाह 430-450 इजीली। तो अगर आप ग्लैक्सो में शिफ्ट करते हैं, ग्लैक्सो में आपको ज्यादा मोमेंटम नजर आएगा। अगर आप कहते हैं कि आप किसी पेनी में जाना चाहते हैं इसी के बदले में, क्योंकि लॉस भी आपने कवर करना है, क्योंकि आप ऑलरेडी अगर आपकी बाइंग बहुत ऊपर की है मैक्टर में, देन आपको अपने लॉस कवर करने का भी सोचना है। देन मैं कहता हूँ अगर आपको 20-30% का गेन आपको अगर बी को दे जाता है तो आपका वो लॉस भी कवर होगा और आप प्रॉफिट में भी आ सकते हैं। इसे भी आप लोग लाजमी कंसिडर कर सकते हैं। BNL को भी आप कंसिडर कर सकते हैं, BNL भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा है, BNL को भी आप जमा करें और इसमें आप बेशक शिफ्ट हो सकते हैं। ये मेरी तरफ से आपको रिकमेंडेशन है, मर्जी आपकी अपनी होगी, आप करें ना करें, मैं आपको जो है वो अपनी तरफ से जो है एक रिकमेंडेशन दे रहा हूँ कि आप ऐसे कर सकते हैं। डिसीजन आपका अपना होना चाहिए। देखिए मेरा काम होता है आपको चीज बताना,
आप उस पर अमल करें ना करें वो हमेशा आपका डिसीजन है। आपको अच्छा लगता है आप बेशक उस पर अमल करें, आपको बुरा लगता है आप ना करें अमल, क्योंकि एक एनालिसिस होता है। एनालिसिस किसी बंदे का सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, कोई एनालिसिस में परफेक्ट नहीं हो सकता। प्रिडिक्शन होती है, और प्रिडिक्शन जो है आपको पता है कि कुछ अचानक नेगेटिव न्यूज़ है तो हमारी प्रिडिक्शन तो फौरी तौर पे गलत हो जाएगी, देन हम कहेंगे कि नहीं यार ऐसे हो गया वैसे हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो है हमेशा चल रही होती हैं मार्केट में। ये सारी चीज़ें मार्केट का ऐसा होती हैं। मैं पहले आपको बताता हूँ हमेशा कि टेक्निकल्स को सपोर्ट करने के लिए हमें कोई ना कोई चाहिए होती है न्यूज़, और वो न्यूज़ टेक्निकल में अक्सर छुपी होती है। तो बल TSBL को भी आप रख सकते हैं, आपको 3.6 पे 3.3 पे 3 पे मिलता है, ऐसे जमा करते जाइए आपका सारा लॉस कवर कर जाएगा। ये 5 कर जाए 6 कर जाए 7 कर जाए आपका लॉस तो कवर है और प्रॉफिट भी आ जाएगा। तो बेहतर स्ट्रेटजी ये है कि आप उस स्क्रिप्ट को मैक्टर को कन्वर्ट करें। मैंने खुद काफ़ी ज़्यादा लोगों को जो बिल्कुल पीक पे फंसे हुए थे मैंने उनको कवर कराया है, और मैंने उन्हें दूसरे स्क्रिप्ट में कन्वर्ट करवा दिया। मैंने कहा यार ठीक है अब वो नहीं चल रहा, अब उसमें और सफ़र आपसे नहीं होता तो ठीक है कन्वर्ट करते हैं। अच्छी अपॉर्चुनिटी यही होती है, अच्छा फैसला भी यही होता है। बाकी आप देख लें आपने अपना डिसीजन क्या लेना है। चले जी वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। एंड पे अनाउंसमेंट कर देते हैं प्रीमियम ग्रुप की। हमारे प्रीमियम ग्रुप की एडमिशन ओपन है, अगर आपने ज्वाइन करना है 2000 इसकी फीस है। डेली की 3 से 4 इंटरडे कॉल्स, महीने के बाद से 15 स्विंग्स कॉल और महीने के बाद से 15 इन्वेस्टमेंट कॉल्स। तो नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर मेंशन है 0316626537 अगर किसी ने ज्वाइन करना है आप लोग व्हाट्सएप पे रब्ता करें, मैं आपको सारी डिटेल्स प्रोवाइड कर दूंगा। तो चले जी इंशाल्लाह जी आप लोगों को मेरी तरफ से नया साल मुबारक हो। एहतियात से काम करें मार्केट में इंशाल्लाह उम्मीद करता हूं और दुआ भी करता हूं कि आप लोगों का 2026 मार्केट में एक बुलिश मोमेंटम के साथ आप लोगों को एक अच्छा गेन दे और आपकी लर्निंग भी हो सके। तो चलें जी वीडियो को लाइक कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी जो है वो राय दें, और इस चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर दें। अपने दोस्तों के साथ अपनी फैमिली के साथ वीडियो को लाजमी शेयर कर दें। तो चलें जी इंशाल्लाह जी आप लोग के साथ दोबारा मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फी अमानिल्लाह।